الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون قال النبي صلى الله عليه وسلم سبعة يذلهم الله في ذله يوم لا ظل إلا ظله والإمام العادل وشاب نشأ في عبادة ربه ورجل قلبه معلق في المساجد ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرق عليه ورجل طلبت امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله ورجل ذكر الله خاليا ففازت عيناه الحديث رواه البخاري رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما محترم سامعین کرام آپ کو معلوم ہے کہ یہ پروگرام وقتی طور پر یہاں رکھا گیا ہے کوئی پہلے سے فکس نہیں تھا جمعے کے خطبے کے لیے میرا وعدہ تھا کہ حسین آباد پہنچ کر جمعے کا خطبہ دینا لیکن سوء اتفاق راستے میں گاڑی لیٹ ہوئی جس کی وجہ سے جمعے سے اتنا پہلے نہیں آ سکا جتنا آنا چاہیے تھا نوجوانوں نے مشورہ دیا اور مشورے میں یہ بات طے پائی گئی کہ عشاء کے بعد وہ پروگرام رکھ دیا جائے چونکہ آج کا دن خالی تھا اس لیے پروگرام کرنے کا موقع مل گیا اور مجھے امید ہے کہ آپ ہماری مجبوریوں کو سمجھیں گے کیونکہ یہاں جب میں آتا ہوں خاص طور سے یہاں کی بات میں کر رہا ہوں تو یہاں کے لوگ بڑے ضدی ضد زیادہ کرتے ہیں کہ آپ کو 3 گھنٹے بولنا ہے 4 گھنٹے بولنا ہے 2 گھنٹے بولنا ہے برا نہ مانیں میری بات کا مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ ضد نہیں کریں گے کیونکہ 26 کو میرا پروگرام بجٹیا بنارس میں تھا 27 کو مویمہ تھا 28 کو پھر یہ پروگرام لوہتا میں تھا اور اسی طریقے سے کل بدھوئی میں یعنی ابھی تک کوئی دن خالی نہیں ہے اور کل دیوریا میں ہے پھر پرسوں پھر وہاں سے بھاگ کے جانا ہے سید راجہ اور پھر 4 کو مدن پورے میں ہے پھر 5 کو پرتاپ گڑھ میں اور پھر 6-7 کو دھلیا کی طرف جانا ہے یعنی کوئی دن خالی نہیں اس لیے ہم یہ نہیں چاہتے کہ ساری جگہ کا خمیازہ یہیں بھگت دوں ہمیں ہر جگہ دیکھنا ہے مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ چونکہ میں آپ ہی کا ایک بیٹا ہوں یہاں کے بڑے بوڑھوں کا اور یہاں کے نوجوانوں کا ایک
बड़े जवान का मैं बेटा भाई हूं और छोटों का भी मैं बड़ा भाई हूं। मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह जुल्म और सितम हमारे ऊपर न करते हुए हमारी मजबूरियों को का ख्याल रखेंगे, क्योंकि जहां पर भी हम जाएंगे इंशाल्लाह हमारी ही जमात का नाम होगा। इसलिए कि कुरान और हदीस ही की आवाज को हम बुलंद करते हैं, कोई दूसरी आवाज, और उससे अच्छी कौम और कौन हो सकती है कि जो सिर्फ कुरान को लेकर चल रही हो, फरमाने नबी को लेकर चल रही हो, जनाबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को लेकर चल रही हो, उससे अच्छी कौम और कौन सी हो सकती है। जाहिर बात है लोगों ने इस दीन को बंटवारों में डाल दिया। आप लोग बुरा मत माने, हम सबसे खिताब कर रहे हैं और सब हमारे इस्लामी भाई हैं, हम किसी को काफिर नहीं कह रहे हैं, ये नहीं चाहते कि अब आप खुद देखिए कि हर आदमी अपने अपने बुजुर्ग की तरफ बुला रहा है। हमने किसकी तरफ बुलाया है कि हमें लोग गाली दें? हर आदमी को आप देखिए, हर आलिम को देखिए, वो अपने बुजुर्ग की तरफ बुला रहा है। मसलन शाफियों में आप जाइए तो वो कहेगा इमाम शाफी बरहक हमारी तरफ आ जाओ। आप जरा हम्बलियों में चले जाओ तो वो कहेगा कि इमाम मोहम्मद इब्ने हम्बल सबसे अफजल, आप यहां चले आइए। आप मालिकियों में चले जाओ वो कहेगा कि हमारे इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह सबसे बड़े इमाम, आप यहां आ जाओ। हमारे हनफी भाइयों में चले जाओ वो कहेगा इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की तरफ आ जाओ। हमारे बड़े ही प्यार से मैं कहूंगा, क्योंकि इलाका भी उन्हीं का है, बड़े मुखलिस तरीके से मैं इखलास के साथ कहूंगा, हमारे बरेलवी हजरत साहब के पास चले आइए, वो कहेगा अहमद रजा खान साहब के पास। हमारे बहुत बड़े बड़े बुजुर्ग हैं, लेकिन हमने कभी ये नहीं कहा कि हमारे बुजुर्ग की तरफ आ जाओ, कभी नहीं। और ना मैं कहूंगा कि अल्लामा तैमिया की तरफ आओ, ना मैं कहूंगा कि अल्लामा सनाउल्लाह की तरफ आओ, ना मैं किसी और की तरफ बुलाऊंगा। मैंने अगर कोई बात की है तो हमने कहा कुरान की तरफ आ जाओ, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की तरफ आ जाओ। बस हम ये बात लेकर उठे हैं और इसी को हमारे बाज अहबाब ये समझ बैठे हैं कि मौलवी जर्जिस गाली देता है, इमामों को नहीं मानता। अरे गौर करो मेरे दोस्त और बुजुर्गों, तुमने एक की तरफ बुलाया, दूसरे ने अपनी तरफ बुलाया, तीसरे ने अपनी तरफ बुलाया, अगर हम भी कहने से ना अल्लाह की तरफ आ जाओ तो हमें और दोनों में फर्क क्या रह जाएगा? हमने ये कहा है कि सिर्फ अर्श वाले के कलाम की तरफ आ जाओ और मदीने वाले जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की तरफ आ जाओ। मैं कोई बात बगैर दलील के नहीं कह रहा हूं। तरक तो फीकुम अमरैन लन तज़िल्लु मा तमस्सकतुम बिहिमा किताबुल्लाह व सुन्नतु रसूलिही रवाहुल मुत्ता। तरक तो फीकुम अमरैन लन तज़िल्लु मा तमस्सकतुम बिहिमा। ओ लोगो, मैं तुम्हारे दरमियान दो चीजें छोड़कर जा रहा हूं। इमामी कायनात ने कहा एक तरफ अरबी अल्फाज, दूसरी तरफ उसका तर्जमा, कोई गाली न दें। तरतो भी तुम अमरई मिलन तदिल्लु मा तमस्सक तुम बिहिमा किताबुल्लाही व सुन्नतु रसूली। आए लोगों, मैं तुम्हारे दरमियान दो चीजें छोड़कर जा रहा हूं। मैं तुम्हारे दरमियान दो चीजें वजूद के तौर पर छोड़ रहा हूं, तीसरी कोई चीज नहीं। और ये भी कह दिया लन तदिल्लु मा तमस्सक तुम बिहिमा, और जब तक तुम इन दोनों चीजों को मजबूती से थामे रहोगे, जब तक तुम इन दोनों चीजों को मजबूती से पकड़े रहोगे, लन तदिल्लु मा तमस्सक तुम बेहिमा, जब तक तुम पकड़े रहोगे, लम तजिल्लू, तुम्हें रास्ते से कोई गुमराह नहीं कर सकता, तुम्हें रास्ते से कोई हटा नहीं सकता। अगर तुम्हें राई के दाने के बराबर भी अपने आका से प्यार है, अपने हबीब से प्यार है, अपने नबी से प्यार है, तो इस हदीस को से भी प्यार करो, अपने आका के इन जुमलों से भी प्यार करो। क्या कहा? जब तक तुम इन दोनों को मजबूती से थामे रहोगे, लम तजिल्लो, तुम्हें कोई भी गुमराह न करेगा, कोई भी रास्ते से ना हटाएगा। वो दो चीजें क्या है सुन लो, और कुछ नहीं, मैं दो चीजें जो छोड़ रहा हूं वो क्या है? लम तजिल्लो मा तमस्सक तुम बिहिमा किताबुल्लाही व सुन्नतु रसूली। एक तो अर्श वाले का कलाम, दूसरे मदीने वाले का फरमान, एक अल्लाह की किताब कुरान करीम, दूसरे मुस्तफा का फरमान यानी हदीस। यकीन होगा इंशाअल्लाह इस हदीस पर, यह हदीस। और दुनिया में कोई बेटा ऐसा नहीं, या किसी ने अपनी मां का हलाल दूध पिया हो तो वो इनकार नहीं कर सकता इस हदीस का। हलाल दूध पीने वाला बेटा इस हदीस का इनकार नहीं कर सकता, क्योंकि ये रब के फरमान और मदीने वाले, ये मदीने वाले का फरमान है, और मदीने वाले का फरमान हम कैसे झुठला सकते हैं? और आओ मुसलमानों, चंद बुनियादी चीजें मुझे आपके सामने रखना है।
इसलिए कि मैं कुरान की तरफ बुला रहा हूं, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की तरफ बुला रहा हूं। क्या कुरान करीम की एक आयत हमने आपके सामने दो तीन आयतें पढ़ी, पारा नंबर 21 शुरू ही वहीं से होता है, 21 में पारे की शुरुआत ही वहीं से हुई है। उतलू मा ओहिया इलैका मिनल किताब, और उसके साथ में एक हदीस बुखारी शरीफ की पड़ी है जिसमें है कि 7 आदमी अर्श इलाही के साए में होंगे। आपने हमारे मोहतरम दोस्त की जबान से आज जुमे का खुतबे में सुना था कि 7 आदमी अर्श इलाही के साए में कौन होंगे, उसी का खुलासा। पहले 3 चीजें, ओ तुलुमा ओ हिया इलैका मिनल किताब, कुरान की तिलावत करो, पहली चीज है। और ऑर्डर किसको दिया जा रहा है, नबी को, ओ तुल्लू, पहले अमर का सिलसिला, आए नबी तो उस किताब को पढ़। और नबी को हुक्म देने का मतलब यह नहीं कि सिर्फ वो नबी तक महदूद है, बल्कि आए नबी मेरे इस हुक्म की तबलीग पूरी उम्मत इस्लामिया के अंदर कर दे। कुरान करीम की तिलावत, ओ तुल्लू मा ओ हिया इलैका मिनल किताब, आए रसूल तू पढ़ उस किताब को, ओ हिया इलैका जो तेरी तरफ वही की गई, उस किताब को पढ़ जो तेरी तरफ नाजिल की गई, ओ तुल्लू मा ओ हिया इलैका मिनल किताब, कुरान करीम के अंक में से, कुरान में से जो कुछ तेरे ऊपर उतारा जा चुका है, नाजिल किया जा चुका है, तो उस किताब को पढ़। वो अकीमिस्सलाह, और नमाज कायम करो, ये दूसरा हुक्म है, नमाज कायम करो। आखिर कुरान की तिलावत का हुक्म पहले और नमाज पढ़ने का हुक्म बाद में, क्या कुरान की तिलावत अफजल है नमाज पढ़ने से? अरे जहां जहां आप कुरान पढ़ेंगे तो पढ़ेंगे वकीमुस्सला वातुज़्ज़का, तमाम अफजल इबादतों में से सबसे अफजल इबादत नमाज है, तो नमाज का लफ्ज पहले आना चाहिए। लेकिन नमाज का लफ्ज पहले नहीं, पहले कुरान की तिलावत का हुक्म दिया गया और बाद में कहा गया कि नमाज कायम करो। क्या कुरान की तिलावत नमाज को फर्ज है, लेकिन तिलावत तो सुन्नत है, क्या नमाज से अफजल तिलावत होगी? नहीं। आखिर क्या वजह है, आखिर सबब क्या है? ये दो चीजें, और फिर उसका मेन पॉइंट बताया गया। आप ये कैसे अंदाजा लगाएंगे कि नमाज कबूल हुई या नहीं? कुछ लोग किताबों में पता नहीं क्या क्या लिख जाते हैं। एक साहब की मैं किताब पढ़ रहा था, उसमें लिखा था कि जिसने फजर की नमाज न पढ़ी हो वो आदमी जोहर की नमाज पढ़ ले तो उसकी नमाज ही कबूल नहीं, जिसने जोहर न पढ़ी हो असर में आता है तो उसकी असर कबूल नहीं, असर की नमाज पढ़ा हो मगरिब ना पढ़ा हो ईशा की पढ़ने आ गया तो उसकी ईशा कबूल नहीं। मैं कहता हूं कि ये कोई दलीली वाली बात नहीं, कोई दलील से बात कही होती है, कुरान और हदीस की दलील होगी तो हम मान लें। एक साहब की किताब में लिखा है कि जो जुमे की दिन फजर की नमाज ना पढ़े उसका जुमा ही नहीं, आपने भी सुना होगा। लेकिन ये कैसे पता लगेगा कि नमाज कबूल हुई या नहीं, ये चीज भी आप दलील से देखेंगे। हमारे पास कुरान की दलील है, क्या बताया कि पहले तिलावत करो कुरान की, फिर नमाज कायम करो। इन सलाशाई वल मुनकर, नमाज बेशर्मी से रोकती है। वला जिक्रुल्लाह अकबर, और तीसरी चीज क्या है, अल्लाह का जिक्र बहुत बड़ी चीज है। यहां पर बताया कि हमेशा अपनी जबान को जिक्र असकार में, जिक्र इलाही में लगाए रखो। क्यों? वाला जिक्रुल्लाह अकबर वल्लाहु यालमु मा तसनाउन, तुम जो कुछ भी करते हो एक एक हरकत का इल्म तुम्हारे परवरदिगार आलम को है। वल्लाहु यालमु मा तसनाउन, वो सब कुछ जानता है जो तुम कर रहे हो, यानी अल्लाह तबारक व तआला को तुम्हारे तमाम कारनामों का इल्म है, यानी आलिमुल गैब अगर कोई है तो वो अल्लाह तबारक व तआला। हम क्या करने वाले हैं ये अभी हम करेंगे बाद में, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला को इसका इल्म है। तो अल्लाह यालमु मा तसनाउन, वो कोई मूर्ति नहीं है या कोई वो मिट्टी का एक ढांचा नहीं है, बल्कि अल्लाह यालमु मा तसनाउन, अल्लाह की हकीकत को पहचानो कि अल्लाह वो है कि यालमु मा तसनाउन, कि तुम जो कुछ भी करते हो उससे अल्लाह बाखबर है, उसको वो जानता है। अल्लाह यालम, अच्छी तरीके
दूसरे से लोग को जानता है। तो ये तीन चीजें हैं इस आयत के अंदर बताई गई। पहले हम पहली चीज को लें, कुरान करीम की तिलावत। अरबी लफ्ज है उतलु, और इस कुरान को कुरान क्यों कहा गया ये आप समझते चले। करा या कराओ से आया है कुरान, अरबी लफ्ज कुरान है, कुरान करा या कराओ से आया है। करा या कराओ के माना पढ़ना, कुरान के माना पढ़ने वाली चीज। कुरान उसको कहते हैं जो पढ़ा जाए। माने से अब अंदाजा लगा लीजिए कि कुरान कसम खाने के लिए नहीं आया, कुरान ताबीज और गंडों के लिए नहीं आया, कुरान ढोंग रचाने के लिए नहीं आया, कुरान और बहुत से रस्म और रवाज के लिए नहीं आया, बल्कि कुरान कुरान यानी पढ़ने वाली चीज। करा या करो के माना पढ़ना, कुरान पढ़ने वाली चीज, यानी कुरान पढ़ने के लिए उतारा गया। और उसका मेन पॉइंट क्या है, उतलू मा उहिया इलैका मिनल किताब। हमारे बात अहले इल्म हजरात यहां मौजूद होंगे, उतलू हाफिज इब्न कय्यिम अल-जौज़ी रहिमहुल्लाह ने अपनी किताब के अंदर लिखा है कि उतलू ये तिलावत से मुश्तक है, तिलवन से मुश्तक है। और तला यतलू का माना अगर आप डिक्शनरी में देखें तो तला यतलू के माना होते हैं पीछे पीछे चलना। तला यतलू का माना होता है पीछे पीछे चलना। उतलू आए नबी तो कुरान के पीछे पीछे चल, मतलब क्या हुआ, यानी कुरान को पढ़ो और कुरान के में जो कुछ लिखा है उसके बाद में उस पर अमल करो। कुरान के पीछे पीछे चलना, उतलू तला यतलू के माना पीछे पीछे चलना। उतलू पीछे पीछे चल, यानी कुरान को पढ़ो उसके बाद में अमल कर। अमल आप उसी वक्त कर पाएंगे जब किसी चीज की जानकारी आपको रहेगी। तो कुरान को पढ़िए, पहले कानून पढ़िए। वकील वकालत बाद में करता है, वकील जज के सामने जाकर जिरा बाद में करता है, पहले कानून को पढ़ता है। तो कुरान इट इज ए लास्ट लॉ, ये संविधान, ये एक आखिरी कानून है, और वो कानून जो हतमी कानून, जरूरी कानून, और इसके बगैर दुनिया की कोई चीज चल ही नहीं सकती। ये वो कानून है कि दुनिया के तमाम कानून बदले जा सकते हैं लेकिन कुरान नहीं बदला जा सकता। और कुरान का कानून ऐसा है कि जो हमेशा काम में आने वाला है। आप देख लीजिए रोजाना पार्लियामेंट में कानून बनता है, कल फिर आज बना, कल फिर आज बना, नहीं चल पाता है, तो कानून को बदलना पड़ता है। लेकिन कुरान एक ऐसा कानून है कि ला तब्दील लकलिमा इल्ला अल्लाह, के कलमात में तब्दीली नहीं होती। अल्लाह ने जो कह दिया वो कानून अटल है। इट इज लास्ट लॉ, लास्ट गाइड बुक, ये एक आखिरी रहनुमाई करने वाली किताब है। इसके बाद अब कोई किताब ही नहीं आएगी, अब कोई अल्लाह तबारक व तआला किताब को नाजिल नहीं करेगा। ये एक ऐसा कानून, इसीलिए आखिरी किताब, क्योंकि श्री कृष्ण ने भी अर्जुन से कहा था कि यदा यदा ही धर्म से गिला निर्भवती भारत, जब धर्म अधर्म में मिलता है, यानी धर्म के अंदर बिगाड़ पैदा होता है तब अवतार लेते हैं लोग, तब अवतार पैदा होता है, यानी जब धर्म में बिगाड़ होता है तब अवतार आता है। और इस्लाम एक ऐसा मजहब है कि जिसमें बिगाड़ होगा ही नहीं, यानी कुरान बदला जाएगा ही नहीं, और बिगाड़ उस वक्त होता है जब किताबें बदली जाती हैं। लिहाजा ऋग्वेद और ये श्रीमद् भागवत गीता के चौथे अध्याय के ये श्लोक बता रहा है कि खुद गीता में भी बिगाड़ पैदा हुआ है, खुद गीता भी बदली है, क्योंकि अगर बदली ना होती तो बाद में महर्षि जन्म न लेता, बाद में कोई नबी नहीं आता। तो ये चीजें बदली गई हैं, और फिर जब बदली गई, बिगाड़ पैदा हुआ, तब अवतार ने जन्म लिया है। और चूंकि कुरान एक ऐसी किताब थी कि जिसके अंदर कोई बिगाड़ होना था ही नहीं, इसलिए आखिरी नबी को ये किताब देकर भेजी गई, और उस किताब के लाने वाले से ये वादा कर दिया गया, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिज़ून। ऐ नबी, हम इन्हें कुरान करीम को उतारा और हम इसकी हिफाजत करेंगे, या इसके अंदर बिगाड़ होगा ही आखिरी कानून है, आखिरी लास्ट गाइड बुक है, लिहाजा इसके अंदर बिगाड़ पैदा हो ही नहीं सकता, इसलिए कि हमने नाजिल किया, हम हिफाजत करेंगे। जरा आप इसको समझते थे। तो उतलू के माना होते हैं तिलावत, पीछे पीछे चलना, अरे नबी इस किताब के पीछे पीछे चलो। अच्छा, बात हमारे अहले हजरात ने कहा है कि उतलू का लफ्ज ये तिलुन से मुश्तक है, हाफिज इब्न कय्यिम जौज़ी रहमहुल्लाह ने, कि ये उतलू का लफ्ज तिलवन से मुश्तक है। और तिलवन अरबी जबान में ऊंट
बच्चे को कहा जाता पंखा मत चलाना। अरबी जबान में तिलवन ऊंटनी के उस बच्चे को कहा जाता है जो बच्चा अपनी मां के पीछे पीछे चलता है। जो बच्चा अपनी मां के पीछे पीछे चलता है तो अरब के लोग कहते हैं हाजा तिलवन, ये अपनी मां का फरमा बरदार उठ जा रहा है, यानी मां आगे आगे चल रही है और इसका बच्चा उसके पीछे पीछे चल रहा है। उसी तिलवन से बना है तिलावत। आए नबी आप उस कुरान की तिलावत कीजिए जो आप पर उतारी गई। यानी जिस तरीके से ऊंटनी का बच्चा अपनी मां की फरमा बरदारी करता है, आए नबी तुम भी कुरान की फरमा बरदारी करो, कुरान के पीछे पीछे चलो, कुरान की इताअत करो, कुरान की ताबेदारी करो। और ये को हुक्म देकर पूरी उम्मत इस्लामिया को हुक्म दिया जा रहा है कि आए उम्मत इस्लामिया तू कुरान की ताबेदारी कर, तो कुरान के पीछे पीछे चल, कुरान पर अमल कर। ये पूरी उम्मत इस्लामिया को गोया के आदर दे दिया गया है। तो इसका माना और मफहूम आपने समझ लिया। अब आइए कुरान की खसूसियत क्या है। पहली खसूसियत यह है कि कुरान का नाम जो कुरान रखा गया है, पढ़ने वाली किताब, तो ये मेरा चैलेंज कि दुनिया की तमाम किताबें आप उठा डालिए, चाहे वो डेली पेपर्स हो, चाहे वो वीकली मैगजीन हो, हफ्तेवारी हो, या वो 15 दिन पर निकलता हो, या मंथली मैगजीन, या वो दुनिया में सबसे ज्यादा नौजवान तबका जिस किताब को पढ़ता अक्सर वो सेक्सी बुक्स होती, उनको भी चलो रख लीजिए। हम ऑल वर्ल्डली सतह की बात कर रहे हैं, पूरी दुनिया की सतह की बात कर रहे हैं। दुनिया में जितनी किताबें तौरात, जबूर, इंजील और सेक्सी बुक्स हैं, मंथली पेपर्स हैं, और इसके अलावा वीकली है या डेली है, कोई भी पेपर आप ले लीजिए, खातून मशरिक भी ले लीजिए, आजकल भी ले लीजिए, जो जो निकल रहा है सबको ले लीजिए, और फिर पूरी ऑल वर्ल्डली इंटरनेशनली सतह पर आप ये देखें कि दुनिया में कौन सी किताब, दुनिया में कौन सी किताब सबसे ज्यादा पढ़ी जा रही है। इस खाने खुदा में बैठा हूं, इस बैतुल्लाह में बैठा हूं, रब को हाजिर और नाज़िर समझकर कहता हूं कि कायनात के रब की कसम, न तौरात इतनी पढ़ी जा रही है, न ज़बूर इतनी पढ़ी जाती है, न इंजील पढ़ी जाती है, और न दुनिया की कोई दूसरी किताब। सबसे ज्यादा पूरी दुनिया में अगर आपको कसरत के साथ जिस किताब की तिलावत करने वाले मिलेंगे वो है किताब कुरान करीम, वो है कुरान करीम। यानी कुरान करीम की तिलावत कसरत से हो रही है, इसलिए इसका नाम कुरान है, बहुत ज्यादा पढ़ी जाने वाली किताब। यह वो किताब है कि जिसने इंसान को जीने का तरीका सिखाया। हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाते हैं कि एक दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान पढ़ रहे थे और मैं पीछे से छिपकर कुरान को सुनने लगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान पढ़ते जा रहे थे, मैंने दिल में सोचा कि ये तो शायर का शेर है, मैंने दिल में सोचा कि ये तो शायर की आवाज है। या नमून आया तो या नमून था, नमून वजन बैठता चला गया, जहां लफ्ज अलीम आ गया तो वहां अलीम, खबीर, लतीफ, बसीर, ये सब बैठता चला गया। ये तो शायर का शेर है, ये तो शायर का कलाम है। अभी मैंने ये दिल में सोचा कि मेरे अल्लाह के नबी ने ये कुरान करीम की आयत पढ़ने शुरू कर दी। वमा हुआ बिकौल शायर, ये किसी शायर का कलाम नहीं, ये किसी शायर का कौल नहीं है, ये किसी शायर का कलाम नहीं जिसको तुम सुन रहे हो। हजरत उमर फरमाते कि मैं चौंक गया, अभी मैं पीछे था, छिपा हुआ था, नबी ने मुझे नहीं देखा था, लेकिन जब मेरे दिल में ये बात आई कि किसी शायर का कलाम है, तो इन्हें भी अल्लाह के नबी कुरान करीम की ये तिलावत करने लगे। वमा हुआ बिकौल शायर, ये किसी शायर का कौल नहीं है, ये किसी शायर का कलाम नहीं है। फरमाया उमर फारूक कहते हैं कि तब मैंने दिल में ये सोचा, तब तो ये किसी काहिन का कौल, किसी काहिन का कलाम, गढ़ने वाले की गढ़ी हुई बात है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान करीम की इस आयत पर पहुंचे। वमा हुआ बिकौली काहिन, ये किसी काहिन का कलाम भी नहीं है, ये किसी गढ़ने वाले की गढ़ी हुई
किताब भी नहीं है बल्कि तंजील रब्बिल आलमीन, ये वो किताब है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से नाजिल की गई है, ये वो किताब है जो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से उतारी गई है। और सुन लो मुसलमानों, मेरे नसीबे का क्या कहना, मेरी खुशकिस्मती का क्या कहना, अल्लाह ने न जाने कितनी कसमें खाई, कितनी चीजों की कसमें खाई, और कसमें खाकर अल्लाह ने क्या कहा, ऐ इन्नहु लकौल रसूलिन करीम, ऐ लोगों में इतनी कसमें जमीन आसमान चांद सूरज सितारे सबकी कसमें खाने के बाद तुम्हें यकीन दिला रहा हूं, इन्नहु लकौल रसूलिन करीम, ये रसूल करीम का कौल है, ये रसूल की जबान से निकला हुआ कौल है। जरा गौर करो कि अल्लाह ने दुनिया वालों को जब समझाया, अल्लाह ने अपने रसूल की सदाकत का ऐलान जब दुनिया में कराना चाहा, तो अल्लाह को भी कदम खाना पड़ी, अल्लाह को ये कहना पड़ा कि ऐ काफिरों ने मक्का, तुम मेरे नबी को झुठला रहे हो, तुम मेरे रसूल को झुठला रहे हो, इमाम कायनात का कि तुम तकदीब कर रहे हो, मैं इतनी चीजों की कसमें खाकर ताकीदन तुम्हें यह बतलाना चाहता हूं कि इन्नहु लकौल रसूल करीम, ये रसूल करीम का कौल है। मेरे दोस्त और बुजुर्गों गौर कीजिए, आज हम दूसरों की किताबें लिए फिर हैं, आज हम इस्लाम को साबित करने के लिए गैरों की किताबें लेकर आए, जिस पर ना अल्लाह ने कसम खाई ना नबी ने कसम खाई, और मेरे रसूल की सदाकत का ऐलान अल्लाह अगर करता है और यकीन दूसरों को दिला रहा है, तो अल्लाह कसम खाकर दिला रहा है कि ताकि तुम झुठला ना सको, जब रसूल की बात को लोग अल्लाह की कसमों से खाने के बाद जब झुठला दिए, तो हम और हमारे बुजुर्गों या हमारे गैरों की बातों को झुठलाने वाले कितने लोग पैदा होंगे। जरा आप अंदाजा लगाइए, इस कुरान करीम की आयत को सामने रखकर, इन्नहु लकौल रसूलिन करीम, और आगे कहीं अल्लाह ने कहा हुआ मा हुआ बिकौल शैतान रजीम, ये किसी शैतान रजीम का कौल नहीं है, बल्कि इन्नहु लकौल रसूलिन करीम, ये रसूल करीम का उस रसूल का कौल है जो बड़ा बुजुर्ग है, बड़ा बाइज्जत है। मेरे दोस्त और बुजुर्गों, अकल के नाखून लेने की जरूरत है और सही मुताले की जरूरत है, ताकि हम समझ सकें कि रसूल की हैसियत क्या है, रसूल का मकाम क्या है, आका का मकाम क्या है, इमाम कायनात का दर्जा क्या है। हजरत उमर फारूक फरमाते हैं कि उस दिन कुरान की सदाकत मेरे दिल में बैठ गई, लेकिन अभी इस्लाम नहीं लाए, इस्लाम नहीं लाए, और इस्लाम तो बाद में लाए थे कि जब बहन की जबान से जो है जब कुरान पढ़ाने वाले ने कुरान की चंद आयतें सुनाई, तब वो समझ पाए कि इस्लाम क्या है, और इस्लाम की हकानियत क्या है, इस्लाम की सदाकत क्या है। तो दोस्तों और बुजुर्गों, आओ और चलो और देखो क्या हजरत उसैद इब्ने हुजैर अपना वाकया नकल करते हैं। उसैद इब्ने हुजैर फरमाते हैं मुस्लिम शरीफ के हदीस कि मैं कुरान पढ़ रहा, मैं कुरान की तिलावत कर रहा था, कुरान मेरे हाथ में था, कुरान को जब मैं पढ़ने लगा तो मेरे बगल में मेरा बच्चा सो रहा था, और बच्चे के सोने की वजह से मैं मुतमईन तो था, लेकिन बच्चे के बगल में मेरा घोड़ा बंधा हुआ था। मैंने कुरान करीम की तिलावत की, घोड़े का बिदकना शुरू हो गया, घोड़े का शोर करना शुरू हो गया, घोड़ा उछलने लगा, घोड़ा चलाने लगा, मुझे ये डर लगा कि कहीं ये घोड़ा अपने पैरों से मेरे बच्चे को रौंद न डाले, कुचल न दे। मैंने कुरान करीम को बंद कर दिया, कुरान को बंद कर दिया, आह मैंने देखा जैसे ही मैंने कुरान को बंद किया मेरे घोड़े का उछलना बंद हो गया, मेरे घोड़े का छलांग लगाना बंद हो गया, मेरे घोड़े का कूदना बंद हो गया। मैंने सोचा शायद अब घोड़ा शोर न करे, मैंने फिर कुरान करीम को खोला और मैं कुरान करीम को पढ़ने लगा। मैंने ज्यों ही कुरान करीम को दोबारा पढ़ना शुरू किया, मैंने देखा कि घोड़ा फिर शोर करने लगा, घोड़ा फिर उछलने लगा, फिर कूदने लगा। आह मैंने कुरान करीम को फिर बंद कर दिया, मैंने देखा कि घोड़े का ना बंद हो गया, घोड़े का कूदना बंद हो गया, घोड़े का छलांग लगाना बंद हो गया। मैंने फिर कुरान करीम को तीसरी बार खोल लिया और पढ़ने लगा, और चूं ही मैंने कुरान करीम को तीसरी बार पढ़ना शुरू किया, मैंने देखा
देखा कि मेरा घोड़ा फिर चलाने लगा, कूदने लगा। मुझे डर लगा कि कहीं ये मेरे बच्चे को रौंद न डाले, कहीं ये मेरे बच्चे को कुचल न डाले। मैंने पुराने करीम को बंद कर दिया और पुराने करीम को बंद करने के बाद फिर मैंने अपने बच्चे को घसीट लिया कि कहीं मेरा घोड़ा मेरे बच्चे को रौंदे नहीं। आ मैंने बच्चे को जब घसीटा तो अचानक मेरी नजर आसमान की तरफ गई। मैंने आसमान की तरफ नजर उठा के देखा, नजर आया कि आसमान पर साहिबान की मानिंद कोई चीज छाई हुई है। आसमान पर साहिबान की मानिंद कोई चीज छाई हुई है और उसके अंदर चमक हो रही है, रोशनी निकल रही है। मैं समझ नहीं पाया मामला क्या है। धीरे धीरे वो रोशनी गायब होने लगी। आ हजरत हुसैन इब्ने हुसैन फरमाते हैं कि मैं दूसरे दिन नबी के पास आया, इमाम कायनात के पास आया, सरवर कायनात के पास आया, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया। मैंने अर्ज किया ऐ अल्लाह के नबी, ऐ अल्लाह के रसूल, मैंने ऐसा ऐसा मामला देखा है, मैंने कुरान पढ़ा घोड़ा चलाने लगा, मैंने बंद कर दिया घोड़ा भी खामोश हो गया, मैंने कुरान को दोबारा पढ़ना शुरू कर दिया घोड़ा फिर चलाने लगा, मैंने कुरान को दोबारा बंद कर दिया घोड़ा फिर खामोश हो गया। तीसरी बार भी यही मामला पेश आया, फिर मैंने कुरान को बंद करके ताक में रख दिया और मैंने अपने बच्चे को खींच लिया। अचानक मेरी नजर आसमान की तरफ गई, देखता क्या हूं कि कुछ चीज साहिबान की मानिंद छाई हुई, उसके अंदर रोशनी पैदा हो रही है। कहा है उसे तुम्हें नहीं मालूम कि वो चीज क्या थी? कहा अल्लाह के नबी मैं नहीं जानता, अल्लाह व रसूल आलम, अल्लाह के रसूल ज्यादा जाने। काए उसैद काश तुम कुरान को बराबर पढ़ते रहते, आए उसैद काश के तूने कुरान पढ़ना बंद न किया होता, आए उसैद काश के तूने कुरान की तिलावत को बंद न किया होता तो तू देखता कि सुबह तक वो साहिबान की मानिंद चीज छाई रहती और रोशनी तू पाता। आए उसैद तुझे नहीं मालूम वो फरिश्ते थे, फरिश्ते जो तेरे कुरान की तिलावत को सुनने के लिए आए थे, वो फरिश्ते थे जो और मैंने अपने बच्चे को खींच लिया। अचानक मेरी नजर आसमान की तरफ गई, देखता क्या हूं कि कुछ चीज साहिबान की मानिंद छाई हुई, उसके अंदर रोशनी पैदा हो रही है। कहा है उसे तुम्हें नहीं मालूम कि वो चीज क्या थी? कहा अल्लाह के नबी मैं नहीं जानता, अल्लाह व रसूल आलम, अल्लाह के रसूल ज्यादा जाने। काए उसैद काश तुम कुरान को बराबर पढ़ते रहते, आए उसैद काश के तूने कुरान पढ़ना बंद न किया होता, आए उसैद काश के तूने कुरान की तिलावत को बंद न किया होता तो तू देखता कि सुबह तक वो साहिबान की मानिंद चीज छाई रहती और रोशनी तू पाता। आए उसैद तुझे नहीं मालूम वो फरिश्ते थे, फरिश्ते जो तेरे कुरान की तिलावत को सुनने के लिए आए थे। ऐसा क्यों कहा गया? एक मकसद था। आए तुफैल, मक्का में जादूगर पैदा हुआ है, उसका नाम है मोहम्मद, वो पता नहीं क्या क्या पढ़ता है, उसकी आवाज जिसके कान में चली जाती है वो जादूगर है, उसके जादू का असर उस आदमी पर हो जाता है और वो फिर उसके मजहब में शरीक हो जाता है। आए तुफैल तुम उस आदमी से बात न करना, नहीं जाने दिया। किसके पास? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में नहीं जाने दिया। क्यों? अगर ये आदमी मोहम्मद की खिदमत में गया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर ये आदमी उनकी खिदमत में पहुंच गया तो हक की आवाज इसके कान में पहुंच जाएगी और ये कहीं हक की आवाज सुनकर बदल ना जाए। आज भी लोगों को मजलिसों से रोका जाता है, महफिलों से रोका जाता है, उसकी मैन बजाई है कि कहीं की आवाज इनके कानों में न चली जाए, कहीं हक का कलमा इनके कानों में न चला जाए। और हाँ सुनो, तो बैल दोषी खुद फरमाते हैं कि मैंने रुई निकाली और रुई को मैंने अपने कानों में ठूस लिया, मबादा कहीं मोहम्मद की आवाज मेरे कानों में न पड़ जाए, मबादा कहीं मोहम्मद की आवाज मेरे कानों में न चली जाए। जब भी निकलते थे रुई दस्तान में ठूस लेते थे और चलते रहते थे कि कहीं मोहम्मद की आवाज मेरे कानों में न चली जाए। तो फैल फरमाते हैं कि एक दिन मैंने सोचा कि आखिर लोग रोकते हैं, चलो सुन ही लिया जाए कि मामला क्या है।
नबी कुरान की तिलावत कर रहे हैं, तो मैल कहते हैं कि मैंने कानों से रुई निकाली और मैं पीछे से सुनने लगा कि देखें आखिर कौन सी चीज है जो मोहम्मद सुनाता है, कौन सी चीज है जिससे लोग मुझे रोक रहे हैं। और मैंने जैसे ही रुई निकाली और मैं कुरान के दो चार आयतें मेरे कानों में गई, नबी की जबान से निकलने वाला कुरान कुरान करवा जैसे मेरे कानों में गए, वहां नबी कुरान पढ़ रहे हैं, पीछे से तुबैल की जबान से ये जुमला निकल रहा है, अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं और जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। मैंने ये कलमा पढ़ा तो फैज दौसी फरमाते हैं कि मैंने ये कलमा इसलिए पढ़ा क्योंकि मोहम्मद की जबान से जो जुमले निकल रहे थे वो जुमले हमें ये बता रहे थे कि ये किसी जादूगर का जादू नहीं है और ये किसी बशर का कलाम नहीं है। क्योंकि मैंने बहुत से शायरों के अशआर सुने हैं लेकिन ये शायर का अंदाज भी नहीं है, मैंने काहिनों की गली हुई बातें भी सुनी है लेकिन इस कलाम में हमें काहिनों की गढ़ाहट की आशा का असर भी नहीं दिखाई दे रहा था, न कोई जादू नजर आ रहा था। और फिर मोहम्मद जैसा अजनबी और मोहम्मद जैसा एक उम्मी अनपढ़ आदमी ये कलाम पढ़ रहा है जो बड़े से बड़े पढ़े लिखे लोग नहीं बना सकते। आह मैंने ये कलमा जब सुना तो मैं इस्लाम ले आया, मैं कुरान पर ईमान ले आया, मैं मदीने वाले पर ईमान ले आया, अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं और जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। यानी अर्श वाले के कलाम पर, मदीने वाले फर्श वाले मुस्तफा के फरमान पर मैं ईमान ला चुका हूं, किसी और पर नहीं। बस ये दो चीजें उनके लिए मैन थी, गौर तो कीजिए। और आओ मुसलमानों, दिल चाहता है मऊ वालों को सुनाया तुम्हें भी सुना दूं, आप कुछ लोग बेचारे हजम नहीं कर पाए वो उनके नसीबे में आया, आओ तुम तो कम से कम सुन लो, तुम्हारे को बता दूं क्योंकि तुम सुनने आए हो। और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो सुनने नहीं आते बल्कि बैंड लगवाने की भी कोशिश करते हैं, वो भी मेरे भाई अल्लाह उनको अपने सलीम अता फरमाए, उनको हिदायत दे। हम तो वो अपने भाइयों की हिदायत की दुआएं ही करेंगे लेकिन तुम आओ तुम्हें सुनाओ शायद तुम इबरत हासिल कर सको। कुरान करीम की का मकाम क्या है, बरोजे कयामत और जब जन्नत और जहन्नम का फैसला हो जाएगा तो जन्नती जन्नत में चले जाएंगे और जहन्नमी जहन्नम में चले जाएंगे और एक लंबी मुद्दत तक वो जहन्नम के अंदर रहेंगे, काफी दिनों तक। और कुछ हदीस में आता ना, निकालता अल्लाह ताला निकालता भी रहेगा, जैसे किसी की सजा आज पूरी हो गई इसको निकाल के जन्नत में दाखिल कर दिया, किसी की सजा कल पूरी हुई इसको निकाल के जन्नत में दाखिल कर दिया। तो एक मुसलमान जब जन्नत में बाकी रह जाएगा जिसने सबसे ज्यादा गुनाह किए होंगे दुनिया में, वो सबसे बाद में जन्नत से निकाला जाएगा और उसके बाद जन्नत जहन्नम का दरवाजा हमेशा के लिए बंद कर दिया जाएगा। यानी सबसे ज्यादा सजा पाने के बाद जहन्नम से उसको सबसे आखिर में निकाला जाएगा। जब वो आदमी जहन्नम से निकलेगा तो उसका जिस्म कोयले से भी ज्यादा काला होगा और उसकी मिन्नतों और दुआओं की वजह से उसको जहन्नम के दरवाजे के पास खड़ा कर दिया जाएगा, क्योंकि वो ये चीख रहा होगा जहन्नम में, अय अल्लाह मैं तुझसे ये नहीं कहता कि मुझे जन्नत में दाखिल कर दे, अय अल्लाह मुझे सिर्फ जहन्नम के दरवाजे के पास खड़ा कर दे, मैं ये नहीं चाहता कि मुझे तू जन्नत में भेज, अल्लाह जहन्नम से तू निकाल दे लेकिन सिर्फ जहन्नम के दरवाजे के पास ले जाकर खड़ा कर दे। मुसलमानों सुनो, ये कौन आदमी है? अल्लाह कहेगा ठीक है मैं तुझे निकाले देता हूं जहन्नम से लेकिन जहन्नम के दरवाजे के पास खड़ा कर दूंगा तो तू दूसरा सवाल नहीं करना। कहेगा हाँ अल्लाह इसके बाद में तुझसे कोई दूसरी चीज नहीं मांगूंगा, कोई दूसरा सवाल मैं तुझसे नहीं करूंगा। निकल गया, जहन्नम से निकाल दिया गया, उसकी पेशानी पे लिखा होगा हाजा हुर्रुम मिनन्नार, यह आदमी जहन्नम से आजाद किया गया है, यह आदमी जहन्नम से आजाद हुआ है।
जन्नती जब अपने ऊपर महल पे चढ़ेंगे, जहन्नम के दरवाजे के पास जब इस आदमी को देखेंगे तो इसके माथे पर लिखा होगा हाजा हुर्रु मिनन नार, ये जहन्नम से आजाद किया गया है। इस चीज को देखकर वो बहुत ज्यादा उसको चिढ़ाएंगे कि देखो जहन्नमी आदमी गुनाहगार अपने गुनाहों कैसे की सजा पाए हुए है, आज बेचारा जहन्नम के दरवाजे के पास खड़ा है। यह आदमी जब उनके चिढ़ावे में आकर चिढ़ जाएगा, कहेगा ए अल्लाह मैं तुझसे एक दुआ और कर रहा हूं, मैं तुझसे एक सवाल और कर रहा हूं, अरे अल्लाह कसम मैं तेरे इज्जत और जलाल की, इसके बाद में मैं तुझसे तीसरा सवाल न करूंगा, मेरी दूसरी दुआ सुन ले, मेरी दूसरी दुआ कबूल फरमा ले। कहा वो दूसरी बात क्या, कहा मेरे बंदे क्या मांग रहा है, कहेगा ए अल्लाह मैं ये चाहता हूं कि मुझे किसी पानी से, जन्नत के पानी से मुझे नहला दे, हौज़े कौसर से या माउल फुरात से मुझे नहला दे, ताकि मेरा बदन साफ हो जाए कोयले की तरह, जो मैं काला हूं मैं दुनिया की शक्ल में आ जाऊं, और अल्लाह मेरे माथे पे जो निशान है, मेरी पेशानी पे जो निशान है, तू उसको मलिया मेट कर दे, तू उसको मेट दे। अल्लाह कहेगा देखो इसने तो मुझसे कहा था कि दूसरा सवाल न करूंगा, अब ये एक दूसरा सवाल कर बैठा, कहे अल्लाह तेरे इज्जत और जलाल की कसम में इसके बाद में दूसरा सवाल न करूंगा। अल्लाह कहेगा ए फरिश्तों मेरा बंदा मुझसे वादा कर रहा है कि अब तीसरा सवाल नहीं करेगा, जाओ जरा मेरे बंदे को ले जाओ, इसको नहला दो, इसके पेशानी के निशान को मिटा दो, लिहाजा अल्लाह उसको नहलवा देगा, फरिश्ते उसको नहला देंगे, और उसके बाद में जब वो नहा धोकर आएगा वो पहले से भी ज्यादा साफ हो चुका होगा और उसकी पेशानी का दाग भी मिट चुका होगा, हाजा हुर्रु मिनन्नार, ये दाग भी साफ हो चुका होगा। अब ये आदमी फिर जहन्नम के दरवाजे के पास खड़ा है, सोच रहा है, विचार कर रहा है कि आखिर कहीं जाने की इजाजत तो नहीं है, जहन्नम से आजादी मांगी वो भी मिल गई, मैंने जो है नहाने के लिए कहा चलो वो भी हो गया, मेरा बदन भी साफ, अब तो मेरी कोई दुआ कबूल नहीं होगी। अचानक इसको एक दरख्त नजर आएगा जिसमें कुछ मेवे होंगे, जिसमें कुछ फल होंगे, ये उस फलदार दरख्त को देख कर चीखने लगेगा कि आए अल्लाह मैं तो से ये नहीं कहता कि तू मुझे जन्नत में दाखिल कर दे, अल्लाह मेरी तीसरी दुआ और सुन ले, उसके बाद में कसम है तेरे इज्जत और जलाल की मैं चौथा सवाल न करूंगा, मैं चौथी दुआ न करूंगा, मैं चौथी तमन्ना न करूंगा। अल्लाह कहेगा क्या चाहता हूं मेरे बंदे, कहो अल्लाह मैं ये चाहता हूं कि मुझे उस दरख्त के करीब पहुंचा दे, फलदार दरख्तों के करीब पहुंचा दे, उसके बाद मैं तुझसे चौथी चीज न मांगूंगा। अल्लाह कहेगा वादा, जैसे आजकल चलता ना प्रोमिस, वादा हो गया, कहा अल्लाह कसम मैं तेरे इज्जत जलाल की नहीं मांगूंगा, कहे फरिश्तों जाओ मेरे बंदे को उस दरख्त के करीब पहुंचा दो, और आए बंदे देख अब पांच चौथा सवाल ना करना, कहे अल्लाह तेरे इज्जत जलाल की कसम नहीं अब चौथा सवाल ना करूंगा। अल्लाह भी देखो कैसे उसको भेज रहा है, लोग कहते हैं अल्लाह मजाक नहीं करता, अरे अल्लाह की सिफत है मजाक करना, अल्लाह यस्तहज़ियु बिहिम व यमुद्दुहुम, कुरान खुद कह रहा है अल्लाह यस्तहज़ियु बिहिम, अल्लाह उनसे मजाक करता है, अल्लाह की एक सिफत इस्तेज़ा करना है, मजाक करना भी है, देखो अल्लाह कैसे मजाक कर रहा है, मुझ पर एतराज करने से पहले कुरान पर एतराज लगाना, और अगर लगाओगे तो सुन लो कुफर के दायरे में दाखिल। मैं नहीं कहता कुरान कह रहा है अल्लाह यस्तादियु बिहिम व यमुद्दुहुम फी तुग्यानिहिम यअमहून, अल्लाह भी उनसे मजाक करना है, अल्लाह यस्तादियु बिहिम, और आओ सुनो दरख्त के करीबी आदमी पहुंच गया, एक फल तोड़ेगा, अभी उसको खाएगा, अभी उसको मुंह तक ले जाएगा, अभी दांतों से उसको तोड़ा ना होगा, दांतों से उसको कुचला ना होगा, दांतों से उसको चबाया ना होगा, इतने में वो इससे भी ज्यादा खूबसूरत और मीठे फलदार दरख्त का एक जो है फलदार दरख्त नजर आएगा, उसको देखकर ये आदमी इस सेब को फेंक देगा, इस फल को ऊपर फेंक देगा और कहेगा अल्लाह देख मैंने अभी इस दरख्त का फल नहीं खाया, देख मैंने अभी इस दरख्त का कोई फल नहीं चाखा, मैं ये नहीं कहता कि जन्नत में दाखिल कर दे, और अल्लाह इतनी दुआएं तूने सुनी,
कर ले, मेरी एक दुआ और सुन ले, मुझे इस दरख्त के बजाय उस दरख्त तक पहुंचा दे, उस दरख्त के करीब मुझे कर दे। अल्लाह कहेगा बंदे तू अपना वादा बार बार तोड़ रहा है, अब मैं तुझे उस दरख्त के करीब न पहुंचाऊंगा। क्या अल्लाह मैं तुझसे वादा करता हूं तेरे इज्जत और जलाल की कसम, इसके बाद मैं कोई वादा खिलाफी ना करूंगा। ऐ अल्लाह मुझे उस दरख्त के करीब पहुंचा दे। अल्लाह का हुक्म होगा ऐ फरिश्तों जाओ मेरे बंदे को उस दरख्त के करीब पहुंचा दो। उस दरख्त के करीब पहुंच गया, फल को तोड़ा, एक फल में बारह बारह, एक फल में बारह फलों का टेस्ट देखिए ज़ादुल माद अल्लामा इब्ने क़य्यिम की, एक फल में बारह फलों का टेस्ट, ये दुनिया की नियमतें क्या होंगी। तोड़ा खा रहा है, वही पेड़ दरख्त की टेक से लगाकर खा रहा है बेचारा भी, आधा फल खा सकेगा आधा, इतने में उसको जन्नत का दरवाजा नजर आएगा। आगे खोली जन्नत का दरवाजा नजर आया, हाजा बाबुल जन्ना, ये जन्नत का दरवाजा है। कहेगा अल्लाह बहुत नाम सुना था तेरी जन्नत का, ये तो नहीं कहता कि मुझे जन्नत में दाखिल कर दे, मेरे तो अमल इतने नहीं कि मुझे जन्नत में ले जा सके। अरे अल्लाह इतना तो जरूर तू कर सकता है कि मुझे जन्नत के दरवाजे तक पहुंचा दे, ताकि मैं ये आधा फल उस जन्नत के दरवाजे से टेक लगा कर खा लूं, मुझे भी जन्नत का कुछ नसीबा मिल जाए, कुछ हिस्सा मिल जाए। अरे अल्लाह मुझे जन्नत में दाखिल न कर, मैं ये नहीं कहता कि जन्नत में दाखिल कर दे, लेकिन दरवाजे तक तो पहुंचा दे। अल्लाह कहेगा बड़ा लालची बंदा है, उंगली पकड़ के पोंछा पकड़ रहा है, कहा जहन्नम से आजादी मांगी मैंने दे दी, अपने बदन की सफाई मांगी मैंने वो भी दे दी, अपने निशान को मिटाना चाह मैंने वो भी कर दिया, मैंने पहले दरख्त पर भी पहुंचाया, दूसरे दरख्त के करीब भी पहुंचाया। ओ मेरे बंदे अब मैं तेरी वादा खिलाफी को देखते हुए अब मैं तेरी कोई दुआ न सुनूंगा। कहेगा अल्लाह तू ये नियमतें दिखला रहा है, दुनिया में बड़ी नाम नाम बड़ा नाम सुना था, और अल्लाह तेरे इज्जत तो जलाल की कसम अब मैं कोई वादा खिलाफी न करूंगा, बस तू मुझे जन्नत के दरवाजे के करीब पहुंचा देता कि मैं आधा फल उस दरख्त के से टेक लगाकर खा लूं। अल्लाह कहेगा फरिश्तों मेरा बंदा मुझसे वादा कर रहा है, जाओ उसको जन्नत के दरवाजे तक पहुंचा दो, लेकिन अंदर दाखिल न करना, अंदर न ले जाना। ये बेचारा चाह रहा है और जन्नत का दरवाजे से टेक लगाता है और फल खाने लगा, यहां फल खत्म हुआ वहां जन्नत का दरवाजा फरिश्तों ने खोला। मानता यार तू कौन है जन्नत के दरवाजे के करीब, फरिश्ता सवाल करेगा ये कौन है जो जन्नत के दरवाजे से टेक लगाकर फल खा रहा है। याद भी जब मुड़ के देखेगा खिड़की खुली है, जन्नत की नेमतें दिखाई दे रही हैं, फरिश्ते को तो भूल जाएगा कि वो पूछने वाले हैं मुझसे, ये मत पूछ कि मैं कौन हूं। कहेगा अल्लाह अब तक तुझसे मांगा, आज एक और सवाल मैं तुझी से कर रहा हूं। अरे अल्लाह तू मेरी सारी दुआएं सुननी, एक दुआ और मेरी सुन ले। अरे अल्लाह मैं ये नहीं कहता कि हमेशा जन्नत में दाखिल कर दे, मुझे चंद लम्हों के लिए जन्नत में घुसने का मौका दे दे, बड़ा नाम सुना तेरी जन्नत का, दुनिया में मौलवियों ने गला फाड़ फाड़ के बतलाया, रसूल भी आए सब ने बतलाया, और अल्लाह मुझे जन्नत में जाने का मौका दे दे, हमेशा के लिए नहीं एक नजर पूरी जन्नत को देखने का मौका दे दे। अल्लाह कहेगा वो मेरे बंदे ये वादा खिलाफी अच्छी नहीं, ये हिर्स अच्छा नहीं, ये लालच अच्छा नहीं, जा बे ऐ फरिश्तों इसको जहन्नम के दरवाजे के करीब ले जाओ, ये तो बार बार जन्नत में घुसने की अपील करने लगा। कहा अल्लाह मैं मालूम है, मुझे जानता हूं कि मेरा ठिकाना वही है जहन्नम के दरवाजे के करीब, लेकिन अल्लाह इतनी चीजें दिखलाई, एक ही चीज तो और बाकी रह गई, अल्लाह मुझे एक नजर जन्नत को देखने का मौका दे दे, एक नजर देख रहा हूं तेरे इज्जत जलाल की कसम, मैं इसके बाद में फिर कोई सवाल न करूंगा। ओ मेरे फरिश्तों जाओ, मेरा बंदा है बेचारा गुनाहगार है, जाओ जन्नत को दिखला लो, और देखो जन्नत में दिखलाने के बाद जल्दी से निकाल लाओ उसको बाहर। अब ये आदमी जन्नत में घुस गया, जन्नत को देख रहा है,
क्या ये दुनिया के एयर कंडीशन में मजा और क्या सोफा सेट में मजा, जन्नत के अंदर ये आदमी चल रहा है, धीरे धीरे कदम रख रहा है ताकि देर तक नजारा करने का मौका मिले। और वो नजारा करता जा रहा है, जन्नत को देख लिया। और सुन लो आज तुम्हें एक नई बात बताऊं, जन्नत के अंदर एक आदमी के लिए और वो हैं जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके लिए एक मकाम बड़ा बुलंद बनाया गया, उस मकाम का नाम है मकाम महमूद। हम भी दुआ मांगते हैं हर अजान के बाद और अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह हमारे नबी को मकाम महमूद अता फरमा। वो मकाम महमूद सिर्फ आका के लिए, इमाम कायनात के लिए, सरवरे कायनात के लिए। सुन लो उस मकाम महमूद के अंदर ना अल्लाह के नबी का यार गार अबू बकर दाखिल हो सकता, ना उस मकाम महमूद में अल्लाह के नबी का साथी उमर दाखिल हो सकता, ना उस्मान जा सकता, ना अली रज़ी अल्लाह अन्हु, कोई नहीं। यहां तक कि नबी की चहेती बीबी खदीजा भी नहीं और आयशा भी नहीं, यहां तक कि नबी के नवासे हसन भी नहीं, हुसैन भी नहीं, और नबी की लख्त जिगर फातिमा भी नहीं रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। आओ मुसलमानों जरा गौर तो कीजिए, आओ मुसलमानों जरा सोचो, वो मकाम महमूद को देखकर कहेगा कि ये मकाम तो किसी दूसरे को मिल ही नहीं सकता, ना इसमें कोई जा सकता, क्योंकि वो मकाम महमूद है। यह आदमी उस मकाम को देखने के बाद, मकाम महमूद के बाद जो दूसरा महल होगा, जो दूसरी बिल्डिंग होगी, यानी मकाम महमूद के बाद, यह आदमी मकाम महमूद के बाद दूसरी मंजिल को देखेगा, दूसरी बिल्डिंग नजर आएगी, कहेगा अल्लाह मैं मकाम महमूद में दाखिल तो नहीं हो सकता, उसमें कोई नहीं, बड़े बड़े एक आदमी नहीं जा सकते, तो मेरी क्या वसात, मेरी क्या वसात है अल्लाह, मैं ये चाहता हूं कि मकाम महमूद के बाद ये जो सबसे ऊंची बिल्डिंग मुझे नजर आ रही है, मैंने पूरी जन्नत देख ली, अब आखिरी ये चीजें बाकी रह गई, अल्लाह मुझे पूरी ऊंचाई पर यानी सबसे ऊंची चोटी पर जाने की इजाजत दे दे, उसके बाद मैं वहां से खुद ही निकल आऊंगा और अपनी मंजिल में पहुंच जाऊंगा जो मेरा ठिकाना। अल्लाह कहेगा बड़ा पादा खिलाफ है लालची, ओ मेरे बंदे, मेरा नबी दुनिया में पहले ही कहकर आया था कि इंसान की लालच क्या होती है, लहू का नाली बनी आदमा वादियानी में मालिनी लातुबा सालिसा आदमी के हिर्स की हालत यह है, आदमी के लालच की हालत यह है कि अगर उसके पास सोने और चांदी से भरे हुए दो जंगल भी हो, सोने और चांदी से भरी हुई दो वादियां भी हो, लौकाना लिबनिया दमा वादियान, सोने और चांदी से भरे हुए दो जंगल भी हो, तब भी उसका पेट नहीं भर सकता, ला तुम गसालिसा, वो तीसरे की ख्वाहिश करेगा, वो तीसरे की तमन्ना करेगा, अरे अल्लाह काश मेरे पास तीसरा सोने से भरा हुआ कमरा और होता, तीसरा जंगल और होता। आप देख लीजिए अमीरों को, मालदारों को, दौलतमंदों को, जितनी दौलत उतनी नमाज से दूर, जितनी दौलत उतनी नमाज से दूर, हाय पैसा हाय पैसा, जबकि वो ये नहीं जानता कि ये मेरी जायदाद नहीं, ये मेरी जमीन नहीं, ये मेरा पैसा नहीं, जिसके लिए कर रहा है, तेरे मरने की बात, तेरी औलाद आपस में इसी के लिए लड़ेगी, इसी के लिए मरेगी, भाई भाई का कत्ल करेगी, खून करेगी, उसको ये सब कुछ मालूम है, लेकिन फिर भी हाय दौलत, लौका नली बनी आदमावा दियान में मालिन ला तुबगा सालिसा वला यमलौ जौफबना आदमाइन लत्तुराबु यतुबुल्लाहु अला मन ताबा। सोने और चांदी से पेट नहीं भर सकता, आओ मैं बताऊं कि पेट उसका भरने वाली कौन सी चीज है, कब्र की मिट्टी है, कब्र की मिट्टी, जब तक मरेगा नहीं लालच जाएगा नहीं, और जहां मरा कब्र की मिट्टी ही उसका पेट भर सकती है, मतलब यह है कि वो बुढ़ापे तक लालच अपने जहन से नहीं निकाल सकता, अपने दिल से नहीं निकाल सकता, आखिरी सांस भी जा रही होगी तब
बिहाए पैसा आए दौलत, वो ये करेगा और कब्र की मिट्टी मर गया कब्र में दफन कर दो, वही उसका पेट भर सकती है या बनेगा। गौर कीजिए दोस्तों और बुजुर्गों, कहा इंसान मैं तो जानता हूं, ऐ आदमी मैं तो जानता हूं तेरे हिस्स की हालत क्या है, तूने जहन्नम से आजादी मांगी मैंने वो दी, तूने नहाने के लिए कहा मैंने नहला दिया, अब जरा बता तूने पहले दरख्त की फरमाइश की वो भी दे दिया, दूसरे दरख्त के पास जाना चाह वापी पहुंचा दिया, जन्नत के दरवाजे की तमन्ना की उधर भी जा चुका है और फिर जन्नत में दुखूल मांगा मैंने वो भी दे दिया है, और अब तू जन्नत के सबसे ऊंची चोटी पे जाना चाह जवाब ये नहीं होगा, कहो मेरे परवरदिगार मुझे यहां से मायूस न लौटा, अरे अल्लाह मुझे यहां से निराश न लौटा, मुझे तेरी रहमत की मुझे भरपूर उम्मीद है कि तूने सब दिखलाया, यह आखिरी महल तू मुझे जरूर दिखलाएगा, अरे अल्लाह इसके बाद जहां चाहे मुझे कर देना, जहन्नम के दरवाजे के पास फिर खड़ा कर देना, लेकिन अरे अल्लाह तूने सब दिखलाया ये आखिरी चोटी भी दिखला दे, सबसे ऊंची चोटी पर पहुंचा दे, अल्लाह कहेगा अरे मेरे फरिश्तों मेरे बंदे को सारी चीजें तुमने दिखला दी, जाओ जाओ ये चोटी भी दिखला दो, सारी चीजें दिखलाई ये महल भी दिखला दो, ये आदमी उस महल में जाएगा, अल्लाह कहेगा फरिश्तों जरा जल्दी जल्दी ले जाओ और ऊपर चोटी से घुमाकर जल्दी इसको जहन्नम के दरवाजे के पास खड़ा कर दो, जहन्नम के दरवाजे के पास ले जाओ, वही इसकी जगह है, वही उसको खड़ा कर दो, यार फरिश्ते जल्दी जल्दी ले जाना चाहेंगे, आदमी धीरे धीरे सीढ़ियों पे कदम रखेगा, काश मुझे थोड़ी देर और मिल जाए, एक एक सेकेंड में वो फरहत तो मसर्रत महसूस करेगा, तमाम खुशियां वो मैं एक सेकेंड के लिए भी महसूस करेगा और धीरे धीरे कदम रखेगा और अल्लाह तबारक व तआला भी मुस्कुराएगा। गौर करो अपने बंदे की हालत पर, देखो कैसे बंदा मेरा बंदा कैसे जन्नत के लिए परेशान है, यह आदमी सीढ़ियों पर धीरे धीरे कदम रख रहा है, आखिर कोई दिन तो आएगा यह आदमी जन्नत की सबसे ऊंची चोटी पे चढ़ गया, देखने लगा जन्नत की महल को देख रहा है, उस चोटी को देख रहा है, सब कुछ नजारा उसके सामने है, आदमी उस चोटी को देखकर दिल में सोच रहा है काश ये महल हमेशा रहने के लिए मुझे मिल जाता, काश मैं इसी चोटी पर रहता, लेकिन अब अपनी आवाज जबान से बुलंद नहीं कर पा रहा है, अब अपने मुंह से ये नहीं कहता है अरे अल्लाह मुझे ये महल दे दे, कहां तक कहे बेचारा, यहां आके शर्म आ गया, चाहता बहुत है दिल में कि मुझे ये महल मिल जाए लेकिन जबान से नहीं कह पा रहा, कहला मुझे ये महल रहने के लिए मिल जाए, जैसे मेरे आका जब जब मेराज पर गए नमाज फर्ज हुई 50 वक्त की लेकर आए, मूसा ने कहा जाओ मेरी उम्मत 2 वक्त की नहीं पढ़ पाई, तुम्हारी उम्मत 50 वक्त की कैसे पढ़ेगी, नबी आए फिर परे मूसा के कहने पर चले गए, फिर अल्लाह ने 10 वक्त की कम कर दी 40 वक्त की, फिर कहा कि मेरी उम्मत 2 वक्त की नहीं पढ़ पाई, तेरी उम्मत 40 वक्त की कैसे पढ़ेगी, फिर गए फिर कम कराई 30 वक्त की, फिर मूसा अलैहि सलाम ने कहा और कम कराओ, फिर गए फिर 20 वक्त की, फिर आए फिर कहा आए मूसा मैं नहीं जाना चाहता, कहा जाओ और कम कराओ, कहा अल्लाह के पास गए और कम कराई 10 वक्त की नमाज, कहा मूसा मैं नहीं जाना चाहता, कि जाओ और जाओ और कम कराओ, देखो अल्लाह बड़ा मेहरबान है बड़ा मेहरबान है, कहा गए ऊपर फिर 5 वक्त की नमाज रह गई, अल्लाह के हजरत मूसा ने कहा अल्लाह के नबी अल्लाह ताला बहुत मेहरबान है, जाओ मेरी उम्मत 2 वक्त की नहीं पूरी कर पाई, अल्लाह अब जाओगे तो 1 ही वक्त की नमाज रह जाएगी, तुम्हारे लिए बहुत आसानी हो जाएगी, कहा मूसा चुप रहो अब मुझे बार बार अपने रब के पास जाने में शर्म आ रही है, अब रुक जाओ अब मैं नहीं जाना चाहता, मुझे बार बार अपने रब के पास जाने में हया आ रही है शर्म आ रही है, एक गैब से आवाज आई खसाइस में से सेवती ने नकल किया जातुल माद में अल्लाह में अपने कैयम ने निकाला, एक आवाज आई कि आए मोहम्मद तुम मुझसे शर्मा गए तुम मुझसे हया कर गए तुम मैं मुझसे हिजाब आ गया पर्दा कर गए, जाओ अब मैंने 5 वक्त की नमाजें तुम्हारी उम्मत पर फर्ज कर दी हैं, अगर एक मर्तबा और आ जाते तो मैं नमाजों में और तकलीफ कर देता और नमाजें कम कर देता, सोच रहे होंगे एक दफे और चले गए होते तो अच्छा होता, अ
اللہ کے نبی پر پانچ وقت کی نماز فرض پوری امت کے لیے. غور کیجئے دوست اور بزرگوں, جیسے نبی شرما گئے, بار بار نہیں کہا آپ میں نہیں جانا چاہتا, پانچ وقت کی نمازیں فرض ہو گئی, یہ آدمی بھی جنت کے سب سے اونچی چوٹی پر جا کر رک گیا. فرشتے کہتے ہیں نکلو, اور یہ دل میں سوچ رہا ہے کاش کہ مجھے یہ رہنے کے لیے مل گیا ہوتا, کاش مجھے یہ مقام ہمیشہ کے لیے مل گیا ہوتا, کاش میں نے اس مقام کو ہمیشہ کے لیے پا لیا ہوتا, کاش مجھے نکالا نہ جاتا. گھنٹی بجی یعنی الارم ہوا, جس کو آپ جو بھی سمجھنا چاہے سمجھ لیں, یعنی فرشتوں کی آواز آئی کہ نکلو, بس سب کچھ دیکھ لیا اب چلو. یہ آدمی مایوس ہو گیا, آنکھوں سے آنسو نکل آئے. او میرے نصیبے کا کیا کہنا, میری بات کو ذرا توجہ سے سننا, کان کے پردے کھول کر سننا, میں یہاں سے کیا بات کہنے جا رہا ہوں, ذرا توجہ کی ساتھ سننا. یہ آواز, یہ دل بیچارہ سوچ رہا ہے کہ کاش یہ میں رہنے کے لیے مل گیا ہوتا. فرشتوں کی آواز آئی نکلو, یہ آدمی رونے لگا, دل نہیں چاہتا کہ یہاں سے نکلوں, لیکن اپنے رب سے اب یہ نہیں کہہ رہا ہے کہ اللہ مجھے یہ محل رہنے کے لیے دے دے. فرشتوں نے کہا نکلو, یہ آدمی سیڑھیوں سے اترنے لگا, بہت بھاری قدم ہے, اترنے کے لیے دل گوارا نہیں کر رہا ہے, کاش محل رہنے کے لیے مل گیا ہوتا, لیکن اپنی زبان سے نہیں کہہ پا رہا ہے کہ اللہ مجھے دے دے. لیکن اس کا کیا کیا جائے, لیکن اس کا بھی کوئی جواب تو ہوگا, ذرا غور تو کرو. آخر ٹھیک ہے, اس کے دل میں ایک آرزو ہے کہ یہ محل رہنے کے لیے مل جائے, وہ اپنے دل کی تمنا اپنے دل میں رکھے ہوئے ہیں. اور سن لو, وہ اللہ اس کے دل کی تمنا کو بھی جانتا ہے, وہ کیا سوچ رہا ہے اپنے دل میں. اللہ وہ اپنے اللہ سمجھ رہا, اللہ جان رہا ہے کہ اس کے دل میں کیا بات ہے, اور وہ کیوں سمجھتا کیوں جانتا, اس لیے انہ علیم بذات الصدور. اللہ تو اتنا جانتا ہے, اتنا جانتا ہے کہ تیرے دل میں جو خیال آتا ہے وہ آتا بعد میں ہے, لیکن اس کا علم اللہ کو سے بھی پہلے ہو جاتا ہے. تیرے دل میں دل کھڑکا ہوتا ہے, وہ ہوتا بعد میں, لیکن تیرا رب اس کو پہلے ہی سے جان جاتا ہے. اس لیے میں کہتا ہوں, جو دلوں سے اتنا قریب ہو, جو سینوں کے اتنا قریب ہو, کہ تم جو دعا دل میں سوچ رہے ہو وہ دعا سوچ سے بعد میں ہو, وہ جان لیتا ہے پہلے. اس لیے مانگو تو اس سے مانگو, گڑ گڑاؤ تو اس کے سامنے گڑ گڑاؤ, رونا ہو تو اس کے سامنے رو, اور جاؤ تمہیں اولاد مانگنا ہو تو اس سے مانگو جو شہر رگ سے بھی زیادہ قریب ہے. جو تو دل میں دعا سوچ رہا ہے وہ سوچ سے بھی پہلے تیری سوچ کو جان گیا ہے کہ تیرے دل میں کیا ہے. یا آدمی قدم ہٹا ہے سیڑھی سے, دل بھاری ہے, فرشتے ہاتھ پکڑ کے کھینچ رہے ہیں, چلو جہنم کے دروازے کے قریب جا تمہاری منزل. وہاں ایک ایک سے آواز آتی ہے, اے فرشتوں میرے بندے کو چھوڑ دو, یہ اوپر والی چوٹی میں نے اسی کے لیے بنائی ہے, یہ محل میں نے اسی کے لیے بنایا ہے, یہ اونچا مقام میں نے اسی کو دیا ہے, اس کے دل میں تمنا ہے لیکن شرم کی وجہ سے کہہ نہیں پا رہا ہے, یہ چاہتا ہے لیکن زبان سے ادا نہیں کر پا رہا ہے. اور میں جانتا ہوں اس لیے کہ الصدور, میں اپنے بندے کی شہر سے بھی زیادہ قریب ہوں, میں اپنے بندے کے دل سے بھی زیادہ قریب ہوں. اللہ نے وہ محل اسی کے لیے بنایا ہے, اس کو چھوڑ دو, رہن دو, دے دو. لہذا فرشتوں نے وہ محل دے دیا اور وہ آدمی اس میں رہنے لگا. اب آئیے خصائص میں علامہ سیوطی کیا نقل کرتے ہیں, ذرا دیکھیے. کہا صحابہ کے سامنے یہ پورا منظر واقع جب اللہ کے نبی نے بیان کیا, کہا اے اللہ کے نبی تو بڑا خوش نصیب آدمی, لیکن آپ نے کیا سوال کیا, اے صحابہ کیا تم جانتے ہو یہ کون آدمی تھا جس کو اتنا اونچا مقام ملا, اتنا بلند درجہ اور رتبہ ملا, اتنے گناہ اس آدمی نے کیے کہ جہنم میں بھی سب سے زیادہ رہا
और इतना ज्यादा गुनाह करने वाला गुनाहगार आदमी जब जहन्नम से निकला तो जन्नत का सबसे ऊंचा महल पा गया। आखिर बात क्या है, ये कौन है जानते हो? सहाबा ने क्या जवाब दिया? अल्लाह व रसूलुहु आलम। अल्लाह उसके रसूल ज्यादा जानते हैं, अल्लाह ज्यादा जानते हैं।